माशाअल्लाह भाई दोस्तों, ये समान देते पे वे इस दे विच रोटी वगैरह है, इन्हां दे विच ओल पर है, रस भी हैं, ये समान भी है। इसके अलावा रोटी है, रोटी दे तकरीबन 400 पैकेट है। क्लिप तो आपको बिल्कुल मिल वैसन भाई। माशाल्लाह भी जज़ाकल्लाह भाई, ज़बरदस्त यार। कुरई अड्डे दे उत्ते इमदादी कैंप लगा पे सैलाब मुतासरीन वास्ते। तुसां अस्सलाम वालेकुम, मैं किफ़तुल्लाह बलौच सारे ते पे मेरा यूट्यूब चैनल डेरेवाल मुंडा। अज दा जी वीडियो है एक ज़रूर देखो तो मेहरबानी की करो, वीडियो को शेयर ज़रूर किया करो। सारे शेयर करने के नाल जरा है ना लोगों को पता लग सी कि यार के हालात चलते पे हैं। अज वत सारी टीम आई वधी है इंशाअल्लाह। अज दा वज जरा है ना एक इलाका कवर करे सूँ तो मज़ीद तुसा तुम्हें देख सो कि अज के हालात के थे वाले। बहरहाल इन वीडियो को जितना शेयर करे सो जेरे सारे व्यूअर्स नवे ही वे तुसा मेहरबानी करके सब्सक्राइब करे सो चैनल को ते आल ते क्लिक ज़रूर करे सो ताकि सारी हर आने वाली वीडियो तो आपको आसानी के मिलती रहे। तुसा हालात देखते रहो कि सैलाब ज़दगान लोगों के सैलाब मुतासरीन लोगों के हालात केड़े हैं। क्लिप तो आपको बिल्कुल मिल वैसन भाई। माशाल्लाह भी जज़ाकल्लाह भाई, ज़बरदस्त यार। कुरई अड्डे दे उत्ते इमदादी कैंप लगा पे सैलाब मुतासरीन वास्ते। तुसां जितनी हेल्प कर सकते ही वे अपनी वसत दे नाल तुसां हेल्प करे सो ताकि जितने भी ज़्यादा असां राशन तकसीम कर गिनो इंदे विच लोगों का बहुत सारा मसला हल थी वैसी तो अल्लाह पाक तो कोई नजर देसी। माशाअल्लाह भाई। आज टीम थोड़ी चेंजिंग ही है क्योंकि अज अस 2 इलाके कवर करे सूँ। 2 इलाकों के एक इलाका सारे को वो कल का इलाका हो सी जरा है कनौड़ी वाला, तो दूजा जरा इलाका है वो है बदर का जरा इलाका है। उतना तकरीबन जरा है ना घर मसमार थी गए, तकरीबन घर गांव पूरा ख़त्म थी गया। एक टीम उतना वैसे 2 टीम बढ़िया से तो एक टीम जी सारी है वो कल जिता सा गया से ऊँचाते इंशाअल्लाह वैसू। सारे घर ढह गए तकरीबन यहाँ सैलाब ने बहुत तबाही मचाई है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। कश नहीं बची बिल्कुल। देखो ज़लज़ला आया हुआ है, ये देखो लोग बैठे हुए रोड के ऊपर, बहुत नुकसान हुआ है लोगों का। अल्लाह अल्लाह। ये अतारी का मेन रोड है। माशाअल्लाह सारे नौजवान वतन माशाअल्लाह। कराची माशाअल्लाह साथी समान चाहिए वधे हैं। मेरी हालत ये देख गिनो, अल्लाह पाक कबूल करे। थोड़ा और मुँह करे सो आओ जी। हाँ बस भैया। हाय शुएब भाई, भाई अफल्लाह। टीम खड़ोती है सारी, दुआ करे सो। सारा पानी देते पे वे असल इस चिक्कड़ के विच ना कंडे ज़्यादा होने
बेदा दरिया सब देना पहली भेज में गाने ना जता जोड़ कुछ दराक देंगे सादा हिसाब है वो अल्लाह पाक रोटी पानी ज़्यादा पानी क्रॉस कर रहे हैं। अच्छा हूँ जहाँ की वीडियो नहीं बना सके जो कोई कौन आई ते देख सकते वे सारे रजाकार वो सामने राशन गिन के पहुँचे वजन माशाल्लाह टीम पहुँच गई है उत्ते ज़बरदस्त हो ज़बरदस्त ये काफ़ी सफ़र करके पानी दे विचों इस साइड को लाए हैं क्योंकि ये जरा रोड है ये रोड ही जहाँ को लगो तो सारा चरुटा पिए तो बहुत तेज़ पानी का बहाव है बट इस साइड को लाओ थोड़ा बहाव घट थी वेंदा मतलब सारे दे सारे एक घर दे 10 बंदे गिन मैंने लोगों दे विच ये एहसास था बिल्कुल खत्म थी गया ना यार जो मेरी जरूरत जोगी मैं गिना चा बाकी तो मेरे को जाया थी मैंने ना ये गाल थी कि खत्म मैं आप मुतासरीन ना मेरा घर डट होए लेकिन अल्लाह की मेहरबानी मैं हाथ ही गोटे दही नहीं किता मैं कोई अपनी आवाम दई है कि मैं फजर दा वदा से रस्ते दी खुलवा मन दी लेकिन गाल ये है जो बंदे गफूर दी जात उते कोनी हुन सारे बंदे इथा आए पे ही इथा केड़ी जात ए सामने अबू पुले ते कुछ बंदे शहर दे विच भी अपने ओ लई पे ही अच्छा शहर दे विच अगर पुछावण ये वीडियो दे विच तस्वीर अच्छी के सारी चुप कर यार माशाल्लाह भाई दीदी हुसैन तो छोड़ है हां एक दफ़ा वाला पानी दे विच वड़दे पे हैं इंसानियत की खिदमत करना इसदा अजर दा किसी को कोई अंदाज़ा कोनी कि इंसानियत दा अजर अल्लाह पाक कितना देसी माशाल्लाह भाई अल्लाह पाक तो अजर देसी वाती तो पानी वड़ते पे सामने तो कोई इलाका नजर आना पिया उसी उथा वजना है ओए ओहो हो उधर वो यार पानी नेट अप गई है तो पानी देता मैं चक्कर आने देखो मैं खड़ पानी के सामने देखो उन सब पानी वो चलता पिया नहीं चक्कर चलता पानी ये पानी चलता चलते पानी काम कर गए बाकी हाल दासना मुंडा भाई दासना इंतहाई तले जरी मिट्टी है ना बड़ी स्लिपिंग मिट्टी है इस मिट्टी दे विच नामुमकिन इंतहाई मुश्किल तरीन काम है इनके विच पैदल क्रॉस करना इस पानी को वो भी वजन दे नाल बहुत ज़्यादा मिट्टी है तकरीबन थले पैरों के विच घाट चो घाट जी मिट्टी का ये हो सी 1 फुट के लगभग चिक्कड़ हो सी विच जिंदे विच बंदा बिल्कुल ही पुरीच वेंदा माशाअल्लाह भाई कुरैया वाले अड्डे के उत्ते सैलाब दे मुतासरीन लोगों वास्ते कैंप लगा पिया है पानी क्रॉस करके शहर के नज़दीक पहुँच गए कुरैया वाले अड्डे तो जरा कैंप लगा पिया है मुतासरीन वास्ते सैलाब मुतासरीन वास्ते तो मेहरबानी हो सी तुम जितनी भी इमदाद कर सकते हुए अपना हिस्सा पाओ अल्लाह पाक तो अजर देसी इंशाअल्लाह सामने शहर है इंशाअल्लाह ये 10-15 मिनट अस उत्थे पहुँच वैसूँ शहर का नाम है बदर ये कब्रिस्तान है ये जनाजे गाह है शहर का नाम है बदर ये कब्रिस्तान है कोई कब्र नज़र नहीं आती पई तकरीबन कब्र जरा है ना अल्लाह पाक माफ़ करे बह गई ख़त्म थी गई ये सलाम मुतासरीन इन्होंने को पूछो अम्मा तुसा कितना वेंदे पे हुण
टब्बर उथे 2 रुपया से अच्छा ये अपना घर तो ये सामने वाले न? जी सामने वाले घर ठह गई कोई तुम्हारे कोल सरकारी बंदा आया होवे या कोई भी राशन देने वास्ते आया होवे? नहीं नहीं कोई मदद नहीं कितने आज 6वीं दीवार तरफ कोई भी नहीं आया? आसे पासे जरे ध्यात इसे मेहरबान इसे वो पूछे ने खड़े अल्लाह अकबर अल्लाह सरकारी हाल कैसा नहीं हाँ अम्मा जी ये देख लो मेरी माँ है ये सारे मामा हैं असा इन्हों के वास्ते जो है ना तुसा लोगों को इमदाद करेंगे कसम अपनी जात वास्ते ना करेंगे असा कोई का ये अगर मजबूरी को इन्होंने वीडियो बनाई से कि तो ये पता लग वजे कि वाकई असा ये तुम्हारी जे तुसा जैसा कुछ मदद करेंगे वे इमदाद करेंगे वे असा तो हर लोगों गरीब लोगों वास्ते इतना आके दे वेंदे लाला तुसा असा को डिठा असा पानी जो टाप के तुम्हारे इलाके वेंदे पे ये सिर्फ यो करो छ ना थोड़ा पानी जी ये पानी है मां समा जी साकू दुआ करे सो अल्लाह पाक जिन्ना इमदाद की है उन्होंने वास्ते दुआ करे सो ठीक अल्लाह कामयाब करे नहीं आमीन आमीन आमीन।